हेलो गाइस। तो आज के लेक्चर में अपन बात करेंगे ए मैकेनिकल वेंटिलेटर की। बेसिकली ये एक चैलेंज निकला था ग्रैब कैड पे, आपको एक मैकेनिकल वेंटिलेटर डिजाइन करना था। और उसमें क्या था कि आपको जो ये वाला पार्ट दिख रहा है ये है एम्बू बैग। तो एम्बू बैग बेसिकली पेशेंट को ऑक्सीजन प्रोवाइड कराने के काम आता है। तो इससे अपन हाथ से कंप्रेस करते हैं और पेशेंट को ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। अ, इसके वन एंड से ऑक्सीजन इनलेट आती है, मतलब वन एंड से ऑक्सीजन अंदर आती है और एक दूसरे एंड पे इस पे मास्क लगा रहता है जो कि पेशेंट से कनेक्ट रहता है। तो आज मैं आपको ये बताऊंगा कि इसको मैंने कैसे डिजाइन किया था, ठीक है। और इसके पर्टिकुलर पार्ट्स पे लेके जाऊंगा और उनको उसको दिखाऊंगा, ठीक है। और फिर अभी आगे कोई चैलेंज आएगा तो मैं कोशिश करूंगा कि उसकी आप एक लाइव लाइव क्लास लेने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले अपन इसके पर्टिकुलर पार्ट्स पे जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने इसका एक ये जो नीचे वाला बॉक्स है इसको मैंने डिजाइन किया था, ठीक है। तो मैं एक बार इस पार्ट को ओपन करके दिखा देता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने क्या किया था कि एक सिंपल सा बॉक्स डिजाइन किया था, ये आपको देख रहे होंगे इस टाइप का सेटअप डिजाइन किया था। और ना ही मैंने इस पोर्शन को डिजाइन किया था, ठीक है। और ना इस पोर्शन को, बस मैंने एक सिंपल इसको डिजाइन किया था, ठीक है। उसके बाद आप एक बार इसका देख सकते हैं डायमेंशन 800 600, ठीक है। और इसको एक्सट्रूड का मैं एक बार आपको एडिट फीचर में जाके दिखा देता हूँ, ठीक है। मैंने इसको 10 mm तक एक्सट्रूड किया था, ओके, ठीक है। फिर उसके बाद मैंने इस वाले पोर्शन को डिजाइन किया था, तो मैं इसमें गया, ये 300 × 300 का मैंने एक रेक्टेंगल बनाया, ठीक है। और उसके बाद 90 mm तक मैंने उसको एक्सट्रूड कर दिया, ठीक है। उसके बाद लास्ट वाला ये जो आपको पोर्शन दिख रहा है ये एक्चुअली मैंने इसको इस हिसाब से बनाया था कि इस वाले पोर्शन पे तो मैं क्या करूंगा, अपना एम्बू बैग को का सेटअप कर दूंगा। और इस वाले पोर्शन पे उसको कंट्रोल करने के लिए कि रैक एंड पिनियन से कर सकते हैं, क्रैंक मैकेनिज्म से, जो भी आपको मैकेनिज्म यूज करनी है आप उसका यूज करके इसको कंप्रेस करा सकते हैं, ठीक है। तो मैंने रैक एंड पिनियन यूज की थी। फिर इस वाले पोर्शन पे जाते हैं, तो इसको मैंने एक 10 मतलब 810 का एक मैंने रेक्टेंगल ड्रॉ किया था और उसको एक्सट्रूड कर दिया था 200 mm तक, ठीक है। उसके बाद मैंने इसे फिलेट कर दिया था, ठीक है। एक बार वो दिखा देता हूँ मैं आपको, 50 mm मैंने इसको फिलेट कर दिया था। फिर ये एक्सट्रूड कट देख लो, इसको मैंने 40, ठीक है, यहाँ से 15, यहाँ से 40, और ये 200 × 30 का एक मैंने इसका एक एक्सट्रूड कट किया था। एक्चुअली ये एक्सट्रूड कट मैंने इसलिए किया था क्योंकि मैंने रैक एंड पिनियन का बनाया था और मोटर के थ्रू मैं पावर ट्रांसमिशन कर रहा था और गियर की मैशिंग करा रहा था। तो जो मोटर है वो इनपुट, जो भी अपनी गियर बॉक्स की इनपुट गियर्स थे उनके साथ मैशिंग करने के लिए इसकी शिफ्टिंग वाला फीचर यहाँ पर था, मतलब उसको शिफ्ट करके लॉक कर दें। तो इसके लिए मैंने इस वाले पोर्शन को बनाया था, ठीक है। और जो आपको ये वाला पोर्शन दिख रहा है मैं एक बार इसकी भी आपको डायमेंशन दिखा देता हूँ, ठीक है। ये स्केच इस वाले पोर्शन को दिखा देता हूँ मैं, ये है 2022 तक मैंने इसको एक्सट्रूड किया है, ठीक है। और एक बार स्केच भी दिखा देता हूँ मैं आपको, ये है 10 × 15 का, ठीक है। ये स्केच करके मैंने इसे एक्सट्रूड कर दिया था। अब इसको जो मैंने डिजाइन किया था मैंने बाद में किया था जब मैं असेंबली कर रहा था, कि जब मेरी रिक्वायरमेंट थी, क्योंकि एक्चुअली अभी अब स्टार्टिंग में अपन को पता नहीं होता कि किसको कब क्या लगाना है। तो मैंने इसको बाद में रिक्वायरमेंट के हिसाब से किया था। आगे जब मैं असेंबली कराऊंगा, कुछ मिनी प्रोजेक्ट करेंगे अपन, तो उसमें अच्छे से करेंगे कि अपन कैसे असेंबली से अपन कुछ पार्ट्स को अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से एडिट कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद इसको फिलेट कर लेना है, ठीक है। और ये एक्सट्रूड कट, और ये एक्चुअली मैंने जो मेरी रैक एंड पिनियन का मोशन था, मतलब जो मेरे रैक का मोशन था उसको सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए और इजीली मूवमेंट के लिए मैंने यहाँ पर एक बियरिंग के लिए यूज किया था। मतलब यहाँ पर मैं एक बियरिंग का माउंट करूंगा और उस पर इजीली उसका मूवमेंट कराऊंगा, ठीक है। तो अब अपन इस पार्ट के बारे में अपन ने बात कर ली, अब अपन नेक्स्ट पार्ट की तरफ मूव करते हैं, ठीक है, ठीक है। अब उसके बाद मैंने डिजाइन किया था एम्बू बैग। तो एम्बू बैग की तो मैंने एक अलग से ही वीडियो बना रखी है, तो आप उसमें जाके उसको देख सकते हैं, ठीक है।
तो उसके बाद मैंने एम्बू बैग डिजाइन कर लिया था, और उसके बाद फिर मैंने गियर बॉक्स का डिजाइन किया था। मतलब कि मैं एक बार इसको, सबसे पहले मैं इसके गियर बॉक्स के पार्ट को ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, तो ये सबसे पहले मैंने ये बॉक्स डिजाइन किया। ठीक है, ये अंदर से होलो है पूरा। ठीक है, मैं एक बार इसको आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, तो ये देख लेंगे अंदर से ये होलो है। ठीक है, एक बार इसको, ठीक है, जैसा आप देख रहे हैं। ठीक है, अब ये मैंने तीन शाफ्ट किए थे। मैं तीन शाफ्ट को होल्ड करने के लिए गया था। मतलब कि जो मेरी पहली शाफ्ट आएगी उससे मैं इनपुट इनपुट पावर लूंगा, दूसरी शाफ्ट आएगी उससे मैं इनपुट पावर लूंगा, इससे मैं आउटपुट पावर दूंगा, और इससे। तो मैं एक बार आपको इसके पूरी एक बार असेंबली दिखा देता हूँ। ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो जैसे ही आपको दिख रहा होगा, तो मैंने इस वाले पोर्शन पे मोटर के थ्रू मैशिंग करा के मैंने पावर इनपुट कराई थी। ठीक है, और इस वाले पे, तो इसमें मैंने दो मतलब डिफरेंट डायमीटर, डिफरेंट नंबर ऑफ टीथ के मैंने गियर लिए थे, और डिफरेंट आरपीएम, मतलब यहाँ से आरपीएम आ रही है तो मुझे क्या करना है, आरपीएम को कम करना है। ठीक है, तो मैं क्या करूँगा कि छोटे इसमें मैं अपनी पावर ट्रांसफ़र कर दूँगा, फिर वो इस पे जाएगी। इसी तरीके से मुझे ज़्यादा आरपीएम चाहिए तो मैं इस बड़े वाले के साथ मैच कर दूँगा, बड़े वाले के थ्रू छोटे पे पावर ट्रांसमिशन होगी, और यहाँ पर मैं अपना पिनियन कनेक्ट करूँगा। ठीक है, तो ये मेरा गियर बॉक्स था। ठीक है, तो इसकी मैं आपको पर्टिकुलर डायमेंशन दिखा दूँगा। ठीक है, तो जैसे मैं अपन इसकी बात करते हैं, तो सबसे पहले मैंने एक, ठीक है, एक मैंने रेक्टेंगल, मतलब एक रेक्टेंगल ड्रॉ किया, उसको ऑफसेट कर दिया। ठीक है, तो ये कितना है 15, मतलब 150 x 300 का एक मैंने रेक्टेंगल ड्रॉ किया। ठीक है, और उसके बाद ये एक 5 का ऑफसेट बना दिया, और इसको एक्सट्रूड कर दिया। ठीक है, ठीक है, एक्सट्रूड कर दो, नहीं तो एक इसको ऐसा भी कर सकते हैं कि एक कंप्लीट पहले 150 x 300 का एक्सट्रूड कर देंगे, और फिर उसके बाद 5-5 mm दोनों साइड से, मतलब कि लेंथ कम करके, और उसमें एक रेक्टेंगल कट करके बॉक्स बना देंगे। ठीक है, और इसको आप शेल फीचर से भी बना सकते हैं, जैसा भी आपको सूटेबल लगे आप उस तरीके से इस बॉक्स को बना सकते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद मैंने इस पे होल क्रिएट किए थे। ठीक है, एक बार मैं होल की डायमेंशन दिखा देता हूँ आपको। ठीक है, तो ये मैंने किए थे 68, 65, 90 इन दोनों के बीच की, और 20 और 90। तो ये जो मैंने 90 डिस्टेंस ली थी, ये जो दोनों आपस में जो दोनों गियर मैश हो रहे थे उनके पिच रेडियस, यानी दोनों की पिच रेडियस का एडिशन करके। ठीक है, मतलब जितने भी आपका डायमीटर का आप अपना गियर लेंगे उनकी पिच का उतनी डिस्टेंस बीच में आ जाएगी, और ऊपर से जो डिस्टेंस ली है वो मैंने जो मेरा बड़े वाला गियर है उसका आउटर, यानी एडेंडम सर्किल का जो डाया है उतनी तक मैंने इसके स्पेस के लिए उस हिसाब से इसको सेट किया था। ठीक है, तो ये अपने गियर बॉक्स के डायमेंशन हो गए। ठीक है, अब इसके बाद करेंगे अपन बात, ठीक है, उसके बाद बात करते हैं अपन शाफ्ट की। ठीक है, तो ये एक मैंने नॉर्मली शाफ्ट डिजाइन की थी, और इसका डाया मैंने लिया था 10 mm, मतलब इसकी रेडियस 10 mm ली थी, और इसका डाया 20 था। तो एक बार अपन देख लेते हैं। ठीक है, एडिट स्केच, हाँ, तो इसका 20 mm डायमीटर लिया था, और इसको एक्सट्रूड कहाँ तक किया था एक बार अपन वो भी देख लेंगे। ठीक है, इसको एक्सट्रूड किया था 180 तक। ठीक है, तो ये चेंज, ये भी जो भी आपका चेंजेस होता है, ये आप असेंबली के टाइम भी आप कर सकते हैं, कि आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप चेंज कर सकते हैं। अगर आप कुछ नया बना रहे हैं या कुछ सोच रहे हैं कि आज मतलब ये बनाना है मुझे, तो आप असेंबली के टाइम भी आप जो भी चेंजेस है वो कर सकते हैं। अभी आगे के लेक्चर में अपन असेंबली बात करेंगे, तो मैं आपको धीरे धीरे उन्हें डिटेल में बताऊंगा। ठीक है, तो अब अपन नेक्स्ट पार्ट पे मूव करते हैं। ठीक है, उसके बाद अपन बात करें गियर्स की। ठीक है, मैं एक बार गियर्स को ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, ये है गियर्स। ठीक है,
तो एक बार मैं इसकी आपको डायमेंशन दिखा देता हूँ। ये है 120, ठीक है, यानी इसका आउटर 120 है। और ठीक है, तो ये आप अपने हिसाब से जितने भी डायमीटर को आपको स्पर गियर चाहिए उस हिसाब से आप स्पर गियर डिजाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने 120 डायमीटर का लिया था। ये इसके डायमेंशन एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस टाइप से मैंने बनाया था। एक बार इसको मैं नॉर्मल कर लेता हूँ, स्केच, ठीक है। तो गाइस ये देख सकते हैं, मैंने सबसे पहले ये 120 का है, ठीक है, ये ये 10 कम है, ये 5 कम है, ठीक है, और ये एंगल्स लिए, ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं, ठीक है। तो उस हिसाब से आपको जितने भी डायमेंशन का गियर चाहिए इस पर गियर, उस हिसाब से आप इसको डिजाइन कर सकते हैं, ठीक है। मैं इसको एग्जिट कर देता हूँ और इसी तरीके से आप बाकी इस पर गियर डिजाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मैं आपको बाकी की एक बार डायमेंशन बता देता हूँ। जैसे इसकी 120 थी, एक बार मैं आपको छोटे वाले की भी डायमेंशन दिखा देता हूँ, ठीक है, नॉर्मल, ठीक है। तो ये डिस्टेंस है, मैं एक बार इसको आपका इसको, ठीक है। तो गाइस ये मैंने 50 डाया का, ठीक है, ये मैंने इसको 50 डाया का मैंने इस पर गया बनाया था। तो जो भी आपको चाहिए अपने हिसाब से आप डिजाइन कर सकते हैं, ठीक है। और आगे की वीडियो में मैं डिजाइन करना बताऊंगा कि कैसे इस पर डिजाइन करते हैं, ठीक है। इसी और ये जो तीनों हैं ये सेम सेम डायमीटर के हैं, सेम नंबर ऑफ टीथ हैं। मतलब कि मैंने एक को ही डिजाइन किया था, फिर बाकियों को आपस में तीनों को मैंने सेम ले लिया था। एक्चुअली ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि मुझे इस मतलब मोटर से जितनी आरपीएम आ रही है मुझे सेम आरपीएम ट्रांसफर करनी थी इस शाफ्ट पे और सेम ही करनी थी इस शाफ्ट पे। तो जब आपको सेम पावर ट्रांसमिशन करनी होती है तो आपको एक सेम नंबर ऑफ इक्वल डाया और सेम नंबर ऑफ टीथ के गियर लेने होते हैं। तो मैंने इसलिए इसमें सेम लिया था, ठीक है। और उसके बाद ये मेरा, ठीक है, ये मेरा लॉकिंग सिस्टम है। मतलब इसको आपको जिसके साथ भी मैश करना है आप इजीली उसके साथ मैश करें, ठीक है। और आप इसे मैश करने के बाद इजीली, ये मैंने मैश कर दिया इसके साथ, तो इसके थ्रू आप पावर ट्रांसमिशन कराएंगे और ये आपका रैक एंड पिनियन मूव करने लगेगा, ठीक है, जैसा आप देख रहे हैं। और जैसे अगर मैं इसको यहाँ से कराता हूँ, देखो, एक मिनट का, ठीक है, तो ये देख रहे हैं ये इस, तो जिसके थ्रू भी आपको कराना है आप अपने हिसाब से करा सकते हैं, ठीक है। फिर ये मैंने इसकी शिफ्टिंग मैकेनिज्म बनाई थी और ये इसको होल्डिंग करने के लिए, जो मतलब आपकी मोटर है उसको होल्ड करने के लिए एक ये सिंपल सा सेटअप है। इसमें लॉकिंग सिस्टम लगा सकते हैं, नट बोल्ट के थ्रू भी आप मतलब इसको टेम्परेरी जॉइंट्स कहते हैं ना जिन्हें, उनका यूज करके आप इनको इनको आपस में कनेक्ट कर सकते हैं, ऊपर वाले पोर्शन को और पूरे नीचे वाली बॉडी को, ठीक है। फिर उसके बाद बात करते हैं अपन रैक एंड पिनियन की। तो ये एक मैंने रैक और पिनियन डिजाइन किया था, ठीक है, ये रैक है और ये अपना पिनियन, ठीक है, इसको डिजाइन किया था। और ये मेरी बियरिंग है, ठीक है। मतलब बियरिंग क्या है, जैसे कि आपको ये जो आपकी रैक मूव कर रही है, ठीक है, ये आपकी जो रैक मूव कर रही है, ठीक है, इस पे ये आपको सपोर्ट प्रोवाइड कराएगा, यानी इजीली ये मूव करेगी इस पे और कोई लोड भी नहीं रहेगा, क्योंकि इसके साथ इसलिए बस आप इसको सपोर्ट कराएंगे और ये इस पे इजीली मूवमेंट करेगा, ठीक है। या आप इसकी जगह स्लाइडिंग वो भी यूज कर सकते हैं, मतलब जो भी आपको सुटेबल लगे आप उसकी जगह यहाँ पर स्लाइडिंग वो भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद मैंने ये एक होल्डिंग पार्ट बोल सकते हैं इसको, कि मतलब क्या है कि दोनों साइड से इसने क्या किया, आपस में इसको होल्ड कर रखा है, ठीक है। अब ये जैसे ही आगे की तरफ ये मूव करेगा ये इसको कंप्रेस करेगा, जितना आपको कंप्रेस करना है उतना इसको मूव करा दें और फिर इसको बैक डायरेक्शन में ले जाए, फिर वापस से इसको मूव करा दें, ठीक है। ये इस तरीके से प्रोसेस चलता रहेगा और ये इसको कंप्रेस करता रहेगा। ये जो एम्बू बैग होता है ये अपना आप ही ये एक्सपेंड होता है, बस आपको क्या करना है, कंप्रेस कराएंगे और ये पीछे की तरफ आएगा तो ये एक्सपेंड हो जाएगा, फिर वापस कंप्रेस करा के आप अपने पेशेंट को ऑक्सीजन प्रोवाइड करा सकते हैं, ठीक है। और बस इसमें एक सिंपल ही है, बाकी आप इसमें क्या है कि देखो, जितना अब जैसा ये है कि आप इसको जितना आगे तक जाए भेजेंगे, ठीक है, यानी
अब इसमें आपको प्रोवाइड करना है, मतलब आप इसको सेट कर सकते हैं इसके डिफरेंट डिफरेंट डायमीटर के साथ। मतलब कि अगर आप अपने गियर के डायमीटर्स को चेंज करेंगे, ठीक है, या गियर्स के नंबर ऑफ टेल डायमीटर, यानी उससे चेंज करने से क्या होगा कि जो आपकी आउटपुट आरपीएम है, ठीक है, आउटपुट आरपीएम पे क्या होगा, आपका ये चेंज होता रहेगा। और इससे क्या होगी, जो रैक की लीनियर डिस्टेंस है उसमें भी चेंजेस आएगा, कि मतलब कभी आपको हल्का सा इसको कंप्रेस करना है तो थोड़ा आगे जाएगा फिर पीछे आ जाएगा, थोड़ा आगे गया फिर पीछे आ गया, और फिर अगर आपको ज़्यादा कंप्रेस करना है तो ये आगे गया फिर पीछे आया। ठीक है, एक बार मैं इसको इसको एक बार मैं ट्रांसपेरेंट करके दिखा देता हूँ। ठीक है, ठीक है, अब एक बार आप अच्छे से दिख जाएगा। ठीक है, ये देखो आगे गया, इसने यहाँ तक कंप्रेस किया फिर बैक आया। ठीक है, फिर ये आगे गया फिर ये बैक आया। ठीक है, और ये मुझे हल्का सा करना है तो ये इसको यहीं। ठीक है, तो और बाकी इसमें आप जो भी चेंजेस करना चाहते हैं कि मतलब आपको यहाँ पर कोई दूसरी मैकेनिज्म लगानी है रैक एंड पिनियन के अलावा, ठीक है, इनपुट में आप जो पावर सोर्स है इसको आप डिजिटली कंट्रोल कर सकते हैं। तो जो भी आप सोच सकते हैं आप उस हिसाब से डिजाइन कर सकते हैं जैसा भी आपको करना है। ठीक है, तो इसे काफ़ी तरीके से इसके डिज़ाइन है। ठीक है, और बाकी अगर आपको इसके और डिज़ाइंस और ये जो इसका कंप्लीट जो मैंने डिज़ाइन किया था इसका अगर आपको कंप्लीट वो चाहिए तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसके कंप्लीट पार्ट्स का लिंक दे दूंगा। आप वहाँ से पार्ट्स पर्टिकुलर सारे पार्ट्स डाउनलोड कर सकते हैं और इसमें आप अपने हिसाब से चेंजेस कर सकते हैं जो भी आपको करना है। ठीक है गाइस, तो अगर आपको इसमें कोई दिक्कत आए किसी पार्ट्स में असेंबली करने में, असेंबली का तो मैं भी आपको गाइस बताऊंगा नहीं, ठीक है, क्योंकि अभी असेंबली मैंने करा ही नहीं है, बट थोड़ा बहुत मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, ये सब मतलब असेंबली आप अपने हिसाब से अभी तो बाद में जैसे अभी आगे असेंबली कराऊंगा तो उस समय कंप्लीट असेंबली बताऊंगा कि किस किस को क्या होता है, मतलब मैकेनिकल असेंबली की कैसे रैक एंड पिनियन मोशन कर रहा है, ठीक है, कैसे गियर्स आपस में मोशन कर रहे हैं, इन सब के बारे में अपन डिटेल में बात करेंगे। ठीक है, तो गाइस ये लेक्चर आप आज का लेक्चर हम यहीं कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम किसी कुछ डिजाइन करेंगे 3D मॉडल्स। ठीक है, मतलब जो भी अभी तक अपन ने सीखा है उन सब की प्रैक्टिस करेंगे, उन कमांड्स की। ठीक है, तो ये आज का लेक्चर यहीं पर ही कंप्लीट करते हैं।